नमस्कार, आप देख रहे हैं एमबी न्यूज 24 और मैं हूं आपके साथ कंचन। मौसम में आए बदलाव के कारण लोगों की सेहत पर असर पड़ा है। नगर के अधिकांश घरों में सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार से लोग पीड़ित हैं। शनिवार को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में संचालित फीवर क्लिनिक सेंटर में सुबह से सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार के मरीजों की लंबी लाइन लग रही है। नगर में लगातार बढ़ रहे कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या से लोगों में डर बना हुआ है। कुछ लोगों के द्वारा दबी जुबान से लॉकडाउन की मांग की जा रही है। नगर सहित आसपास ग्रामीण क्षेत्रों में भी उक्त बीमारी से लोग पीड़ित हैं। डॉक्टरों द्वारा बीमारी से बचाव हेतु सुरक्षित रहने की सलाह दी जा रही है। साथ ही किसी तरह की बीमारी होने पर तुरंत जांच कराएं और चेहरे पर मास्क जरूर लगाएं। भीड़ से बचें, गाइडलाइन का पालन करें। पवई से रविशंकर सोनी की रिपोर्ट।